एवरीवन, वेलकम टू फरीज व्लॉग। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं डॉलेंस के हैंड ब्लेंडर की अनबॉक्सिंग। तो अनबॉक्सिंग स्टार्ट करने से पहले एक बात को क्लियर करना लाजमी है कि ये वीडियो स्पॉन्सर्ड नहीं है। ये डॉलेंस का हैंड ब्लेंडर हमने खुद ख़रीदा है और दिस इज़ लेटेस्ट इन द मार्केट। और अभी कोविड की सिचुएशन में डॉलेंस जो है इस प्रोडक्ट पे डिस्काउंट भी दे रहा है। दिस इज़ द पैकेट। लेट्स नॉट वेट और अब इसकी हम अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। नाज़रीन, ये कुरियर के थ्रू आया तो इस वजह से इसकी हालत थोड़ी सी इस तरीके की हो गई है। सबसे पहले है ये हमारे पास ये है 400 वाट का ब्लेंडर डॉलेंस का। 400 वाट का ब्लेंडर और ये कहते हैं कि पावरफुल ब्लेंडर है। इससे बड़े भी होते हैं मगर नॉर्मल यूज़ के लिए, एक घर में जो यूज़ के लिए है वो 400 वाट इज़ मोर देन इनफ। ये इसकी 2 स्पीड कंट्रोल है, इसको भी हम चेक करते हैं। और इसके बाद हमारे पास है एक अदद एग बीटर और ये उसके साथ कनेक्ट हो जाता है। उसके बाद हमारे पास है ये ब्लेंडर का ब्लेड है जो यहाँ से ब्लेंडर से घुमाएगा, ये ब्लेंडर को फिट हो जाएगा। और ये कहते हैं कि ये ड्यूरेबल ब्लेड है और ये बेहतर चल जाता है, काफ़ी दिनों तक चल जाता है। दिस इज़ स्टील बॉडी। और ये हमारे पास है आई थिंक स्टैंड रखने के लिए ब्लेंडर को। नाज़रीन, ये जो है ये हैंड ब्लेंडर का स्टैंड है और इसे वॉल में लगाया जा सकता है कीलों के ज़रिए। ये देखिए, ये वॉल में लग जाएगा और ब्लेंडर इसमें हैंग हो जाएगा। और ये नाज़रीन प्लास्टिक का जग है 0.9 लीटर का 700 ml। और इस तरफ जो मेजरमेंट है वो भी 700 ml के। ये तकरीबन 0.9 लीटर का जग है। और ये है इनका मेन चॉपर। तो नाज़रीन, ये जो है ये है चॉपर जिसमें वेजिटेबल और मीट का हम मिन्स बना सकते हैं। ये इसके ब्लेड्स हैं, ये भी ड्यूरेबल ब्लेड्स हैं। यहाँ पे ब्लेंडर फिट हो जाएगा। और ये लॉक हो जाता है, इस तरफ खुल जाता है और इस तरफ लॉक हो जाता है। इसके साथ ही बॉक्स में हमारे पास आती है, इन्होंने दी है जी स्टे फ्रेश एवरीडे डॉलेंस की यूज़र मैनुअल है आई थिंक। अच्छा, इसमें इन्होंने जो है रेसिपी दी हुई है, ये डिफरेंट चीज़ों की रेसिपी इसके साथ फ्री में आई है। प्याज टमाटर की चटनी जो हम इसके थ्रू बना सकते हैं, लौकी का रायता, खुबानी की चटनी, चिली गार्लिक सॉस एंड
एंड एक्सेसरी। ये इसका वारंटी कार्ड है, इसके साथ जो है तकरीबन 2 साल की वारंटी आई है। ये इसका यूज़र मैनुअल है इसके अंदर। तो नाज़रीन अब हम प्रोडक्ट को देखते हैं। तो नाज़रीन ये चीज़ें हैं जो बॉक्स के अंदर से निकली। मशीन, इसका ब्लेंडर और एग बीटर और एक चॉपर और इसके अलावा जग एंड एक स्टैंड। अभी हम आपको बताते हैं कि ये किस तरीके से जो है इसमें कनेक्ट होता है। तो ये सिंपल है, ये भी मैंने कनेक्ट किया है। ये इसका लॉक और पिन दी हुई है। यहाँ पे लॉक हो गया, इसका मतलब लॉक है, और इसको अनलॉक करने के लिए सिंपल हम रोटेट करेंगे और अनलॉक हो जाएगा, ये निकल जाएगा। ये देखें सिंपल निकल गया। ये इसका मेन ब्लेंडर है। और इसी तरीके से हम इसको चॉपर के ऊपर भी इसी तरीके से रख के, सीधे तरीके से रख के, और ये इस पर भी निशान पड़े हुए हैं। अगेन हमने इस तरफ से डालना है जहाँ पे अनलॉक है, इस तरफ से डालना है और इसको ऐसे रोटेट करना है। और अब ये लॉक हो गया, चॉपर के ऊपर ये लॉक हो चुका है। और इसी तरीके से ये एग बीटर है, एग बीटर के ऊपर भी सेम निशान है, और इस पर हमने अनलॉक वाली जगह से डालना है और इसको रोटेट कर देना है। ये लॉक हो गया, यहाँ पे एग बीटर रेडी हो गया हमारे पास। और नाज़रीन अब हम आपको जो है इसकी स्टार्ट करके दिखाते हैं। 400 वाट का है तो कितनी पावर है इसमें। और नाज़रीन मैंने इसको पावर ऑन कर दिया है। ये जो सिंगल बटन है ये इसकी सिंगल स्पीड है, इसको दबा के रखेंगे तो ये ऑन हो जाएगा। ये इसकी सिंगल स्पीड है, काफ़ी पावरफुल है। मतलब अगर आप दबाएंगे तो ये झटका भी हाथ में लग रहा है। और ये इसकी नंबर 2 है, वेरिएबल सेकंड स्पीड, जो फास्ट स्पीड है। और अगर मैं आपको कनेक्ट करके चला के दिखाऊं, ये सिंगल स्पीड में चल रहा है। और ये डबल स्पीड में। आई डोंट नो, ये फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहे हैं तो इस वजह से इसकी आवाज़ कुछ आ रही है इसके अंदर से। तो नाज़रीन ये था हमारा जूसर का अनबॉक्सिंग। होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।